उड़ीसा। हाँ, पूरी नहीं जा पाए। 2 बार गए मद्रास तो वहाँ पेरम्बूर तक मदुरई हम भी जितना हम जानबूझ के फार्म भरते थे, ऐसे नहीं जाएंगे तो परीक्षा देने तो जाए। इनको भी जहाँ जहाँ ले गए परीक्षा दिलवाने लगे, चलो परीक्षा दे रहे। उसी बहाने घूमने भी और परीक्षा भी देने। अब मसूरी वगैरह सब पढ़ाई समय में ही घूमे, टूर वगैरह, बीएड टूर, स्काउट टूर, एनसीसी टूर, एनएसएस टूर, ये सब चलता था सब।